बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो हम टॉपिक करने जा रहे हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट की जो प्रॉपर्टी हम पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है पैरामैग्नेटिज्म। ये लफ्ज आपके लिए नया नहीं है। आपने चैप्टर नंबर 6 में एमओटी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में एक टॉपिक पढ़ा था जिसका नाम था पैरामैग्नेटिक नेचर ऑफ ऑक्सीजन। उसमें आपने एक बात पढ़ी थी कि ऑक्सीजन, मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन अगर लिक्विड फेज में है तो उसके एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स में दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और उन दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से मैग्नेट उस लिक्विड ऑक्सीजन को वीकली अट्रैक्ट कर पाती है, जिस फिनोमिनन को हम पैरामैग्नेटिज्म कहते हैं। वहां पे हमने एक बात पढ़ी थी कि अगर इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड है तो मैग्नेट उसे अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेगा। अगर इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड है तो मैग्नेट उसे अपनी तरफ क्या कर लेगा? अट्रैक्ट कर लेगा। अच्छा, अब सवाल ये पैदा होता है कि पैरामैग्नेटिज्म क्या है। मैंने डेफिनेशन लिखी है, इफ अ मैग्नेट वीकली अट्रैक्ट्स, अगर एक मैग्नेट कमजोर कशिश से खींचता है एनी सब्सटेंस, किसी भी सब्सटेंस को, देन दैट सब्सटेंस, तो फिर वो सब्सटेंस इज कॉल्ड एज पैरामैग्नेटिक, उसे हम पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस कहेंगे। एंड दैट फिनोमिनन इज कॉल्ड एज पैरामैग्नेटिज्म, और इस फिनोमिनन को हम क्या बोलेंगे? पैरामैग्नेटिज्म। अगर कोई मैग्नेट किसी भी सब्सटेंस को वीकली अट्रैक्ट करता है तो हम इस फिनोमिनन को बोलते हैं पैरामैग्नेटिज्म, और उस सब्सटेंस को क्या बोलते हैं? पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस। अब ट्रांजिशन एलिमेंट्स में जितने एलिमेंट्स हैं उनमें से मैक्सिमम एलिमेंट्स पैरामैग्नेटिक नेचर शो करते हैं उनके कंपाउंड्स में। मतलब जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं वो जब कंपाउंड्स बनाएंगे तो उनकी नेचर होती है पैरामैग्नेटिक। क्या होती है? मिसाल के तौर पर यहां पर हमने मिसाल दी है मैग्नीज सल्फेट की, इसके अलावा फेरस क्लोराइड की, निकल क्लोराइड की। आप देख सकते हो इन तमाम कंपाउंड्स में यहां पर मैग्नीज है, यहां पर फेरस है, यहां पर निकल है। ये ट्रांजिशन एलिमेंट्स है ना, और इनके कंपाउंड्स कौन सी नेचर शो कर रहे हैं? पैरामैग्नेटिज्म। क्या शो कर रहे हैं? अच्छा, इसी तरीके से डायमैग्नेटिज्म क्या होता है? इफ अ मैग्नेट वीकली रिपेल्स, अगर कोई मैग्नेट बड़ी कमजोर तरीके से रिपेल करे किसी एनी सब्सटेंस, किसी भी सब्सटेंस को, देन दैट सब्सटेंस इज कॉल्ड एज डायमैग्नेटिक। तो फिर ऐसे सब्सटेंस को हम क्या बोलते हैं? डायमैग्नेटिक सब्सटेंस। एंड द फिनोमिनन इज कॉल्ड एज डायमैग्नेटिज्म, और ऐसे फिनोमिनन को हम क्या बोलते हैं बेटा जी? डायमैग्नेटिज्म। मिसाल के तौर पर जिंक क्लोराइड, स्केरिडियम क्लोराइड। अब यहां पर हम हैरान होंगे, जिंक भी तो ट्रांजिशन एलिमेंट है, स्केरिडियम भी तो ट्रांजिशन एलिमेंट है, लेकिन इसके बावजूद ये डायमैग्नेटिक नेचर शो कर रहा है अपने कंपाउंड में। यहां पर पैरामैग्नेटिज्म है, यहां पर डायमैग्नेटिज्म है। इसी बात को हमने आज समझना है। और इन दोनों चीजों से पहले मैंने आपको बताया कि हमने पैरामैग्नेटिक नेचर ऑफ ऑक्सीजन पढ़ी थी, जिसमें हमने पढ़ा था कि उसके एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जब बनते हैं उनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से वो पैरामैग्नेटिक नेचर को शो करता है। अच्छा, अब मैं सबसे पहले आपको ये बताता हूं कि मैग्नेट उन सब्सटेंसेस को क्यों अट्रैक्ट कर पाता है जिनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हो। भाई आपको पता है, अगर कोई इलेक्ट्रॉन अगर दो इलेक्ट्रॉन पेयर्स की फॉर्म में मूव कर रहे हो तो इनकी स्पिन होती है ऑपोजिट, दे ट्रैवल विद द ऑपोजिट स्पिन। ये ऑपोजिट स्पिन से ट्रैवल करते हैं। मसलन अगर एक की डायरेक्शन क्लॉकवाइज है, एक की स्पिन क्लॉकवाइज है, तो दूसरे की स्पिन क्या होती है? एंटी क्लॉकवाइज। ये बात हम पढ़ के आए। अच्छा, अब आपने ये पढ़ा है कि अगर कोई चार्ज पार्टिकल मूव करता है या स्पिन करता है तो उसके इर्द गिर्द एक फील्ड क्रिएट होती है जिसको हम बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड। क्या क्रिएट होती है? मैग्नेटिक फील्ड। अब जब दो इलेक्ट्रॉन पेयर्स की फॉर्म में मूव कर रहे होंगे, जी हम लोग बात कर रहे थे कि अगर दो इलेक्ट्रॉन पेयर्स की शक्ल में मूव कर रहे हैं तो उनकी ऑपोजिट स्पिन होती है। अब आपने फिजिक्स में ये बात पढ़ी होगी, जब कोई चार्ज पार्टिकल मूव करता है, रोटेट करता है, तो वो इसके इर्द गिर्द एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होती है। अब अगर एक इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज है, दूसरा एंटी क्लॉकवाइज है, तो क्या ये एक दूसरे की मैग्नेटिक फील्ड्स को कैंसिल आउट नहीं कर देंगे? तो मैग्नेट ऐसे एलिमेंट को अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा, ऐसे कंपाउंड को अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन पेयर की फॉर्म में होंगे। जिनके अंदर इलेक्ट्रॉन पेयर की फॉर्म में होंगे, अनपेयर्ड नहीं होंगे, उनको तो मैग्नेट अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो दोनों इलेक्ट्रॉन्स की जो मैग्नेटिक फील्ड थी वो एक दूसरे से क्या हो रही है? कैंसिल आउट हो रही है। इसीलिए दो इलेक्ट्रॉन पेयर की फॉर्म में एक ऑर्बिट में मूव करते हैं, वरना वो
एक इलेक्ट्रॉन पर कौन सा चार्ज होता है? नेगेटिव। दूसरे इलेक्ट्रॉन पर भी कौन सा चार्ज होता है? नेगेटिव। दे शुड रिपेल ईच अदर। वो पेयर की फॉर्म में मूव ही क्यों कर रहे हैं? रोटेट ही क्यों कर रहे हैं? इसलिए क्योंकि वो एक दूसरे की मैग्नेटिक इफेक्ट को कैंसिल कर देते हैं। अब इसका मतलब ये हुआ कि मैग्नेट उसको अट्रैक्ट कर पाएगा जिसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा, क्योंकि वो एक ही स्पिन में मूव कर रहा होगा, उसकी मैग्नेटिक फील्ड सस्टेन करेगी। अब हमने स्कैनेडियम से लेकर जिंक तक देखना है, जो कि 3D सीरीज है हमारी। उनके पहले तो हम देखते हैं एलिमेंट्स के अंदर। आप देख रहे हो मैंने आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को फोकस किया है। मैंने स्कैनेडियम का 4s ऑर्बिटल लिखा और इसके 5 ऑर्बिटल्स लिखे, 3dxy, 3dyz, 3dzx, 3dx² - y², 3dz²। भाई हमारे पास 5d ऑर्बिटल्स होते हैं, ठीक है। अब देखें स्कैनेडियम के 4s में 2 इलेक्ट्रॉन है, 3dxy में 1 इलेक्ट्रॉन है। स्कैनेडियम से लेकर क्रोमियम तक आ जाए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की तादाद बढ़ती चली जा रही है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की तादाद बढ़ती चली जा रही है। मैंगनीज में भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स 5 है, आयरन में 4 हो गए, कोबाल्ट में 3 हो गए, निकल में 2 हो गए, कॉपर कंप्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल रखता है, जिंक भी कंप्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल रखता है। और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में क्रोमियम और कॉपर के अंदर आपको पता है ना, स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हासिल करने के लिए 4s में से 1 इलेक्ट्रॉन प्रमोट हो जाता था, याद है? इसमें से भी 1 इलेक्ट्रॉन प्रमोटेड है, इसमें से भी 1 इलेक्ट्रॉन प्रमोटेड है, दैट्स व्हाई इसमें 1 इलेक्ट्रॉन है, बाकी सब में 2 इलेक्ट्रॉन्स। अब हम इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बेस पर पैरामैग्नेटिक नेचर को डिफाइन नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि वी आर टॉकिंग अबाउट द पैरामैग्नेटिक नेचर ऑफ कंपाउंड्स ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट्स, ना कि ट्रांजिशन एलिमेंट्स। अगर ट्रांजिशन एलिमेंट्स की बात कर रहे थे तो हम इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को फोकस करते हैं। हम लोगों ने बात की है ट्रांजिशन एलिमेंट्स के कंपाउंड्स की। तो कंपाउंड में ट्रांजिशन एलिमेंट्स एटॉमिक फॉर्म में नहीं होते, बल्कि किस फॉर्म में होते हैं? आयोनिक फॉर्म में। किस में होते हैं? तो हमने जो मोस्ट कॉमन आयंस हैं, जो मोस्ट कॉमन आयंस हैं 3D सीरीज के एलिमेंट्स के, उनके आयंस लिखे। स्कैनेडियम से स्कैनेडियम +3 बनता है, टाइटेनियम से टाइटेनियम +3 बनता है, और भी बनते हैं लेकिन ये कॉमनली अकरिंग है। वेनेडियम से V+3, क्रोमियम से Cr+3, मैंगनीज से +2, आयरन से फेरिक, कोबाल्ट से CO+2, निकल से निकल +2, कॉपर से कॉपर +2, जिंक से जिंक +2। क्लियर? अब सवाल ये पैदा होता है कि ये आयंस कैसे बनेंगे। आपने पढ़ा हुआ है जब भी कोई पॉजिटिव आयन बनता है तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता है। अब देखो अगर मैं कहता हूं स्कैनेडियम +3 ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर रहा है, जैसे कि इस कंपाउंड में देखें SCCl3, इसमें स्कैनेडियम का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगा भाई? +3 होगा, क्योंकि क्लोरीन के एक एटम का -1 होगा, तो 3 एटम है तो -3 हो जाएगा, तो -3 को बैलेंस करने के लिए +3 होगा। तो इसका मतलब स्कैनेडियम +3 आयन में कन्वर्ट हो रहा है। अच्छा अब इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें। 4s इज द वैलेंस ऑर्बिटल, 4s इज द, तो इलेक्ट्रॉन पहले किस में से जाएगा? वैलेंस शेल में से। वैलेंस शेल ऑफ स्कैनेडियम में के s ऑर्बिटल में 2 इलेक्ट्रॉन है, दोनों बाहर निकल के तो क्या हो जाएगा? 0, और +3 चार्ज है, तो अगर 2 इलेक्ट्रॉन सिर्फ यही निकालते तो इस पर कौन सा चार्ज आता? +2। लेकिन चूंकि केमिकल बॉन्ड फॉर्मेशन में स्कैंडियम अपना तीसरा इलेक्ट्रॉन भी इस्तेमाल करता है, लिहाजा ये इलेक्ट्रॉन भी ड्रॉप होगा। तो जब ये इलेक्ट्रॉन भी ड्रॉप होगा तो स्कैंडियम से 2 ये और 1 ये, तीनों वैलेंस इलेक्ट्रॉन ड्रॉप हो गए। तो अब आप देखो इसके d ऑर्बिटल पांचों के पांचों क्या हो जाएंगे? खाली, और s ऑर्बिटल भी खाली हो जाएगा। तो अब मुझे बताओ नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने रह गए? 0। तो पता ये चला कि स्कैनेडियम आयन में कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं है। इसका मतलब स्कैनेडियम +3 जिस भी कंपाउंड में आएगा वो क्या होगा? डायामैग्नेटिक। क्लियर होगी बात? अब आ जाए जनाब टाइटेनियम पर। टाइटेनियम भी +3 चार्ज बनाता है, +3 ऑक्सीडेशन स्टेट एक्वायर करता है। अब इसके 3dxy में 3dyz में 2 इलेक्ट्रॉन है अनपेयर्ड, और 4s में 2 इलेक्ट्रॉन। तो अब ये क्या करेगा? पहले तो इस वैलेंस ऑर्बिटल से इलेक्ट्रॉन खाली निकाल देगा, तो 4s वेकेंट हो जाएगा, और अब इन दोनों में से इसमें से 1 इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, ये 0 हो जाएगा, दैट वुड बी 0, और ये एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रह जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो टाइटेनियम का आयन है Ti+3, उसमें कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे? 1, और जब इसमें 1 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा तो इसमें पैरामैग्नेटिज्म
शुरू हो जाएगा। इसके बाद वेनेडियम +3 बनाता है, तो +3 कैसे एक्वायर करेगा? S में से दोनों इलेक्ट्रॉन ड्रॉप, एक इलेक्ट्रॉन ये ड्रॉप, एक इलेक्ट्रॉन ये ड्रॉप, और ठीक है G प्लस, हाँ एक ये ड्रॉप हो जाएगा और 2 ये सस्टेन करेंगे, 2 यहां आ गए, बाकी ये क्या हो जाएंगे 0। क्लियर होगी बात? तो 4s तो एम्प्टी हो गया, पर 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बचे, वो 2 मैंने यहां लिख दिए, जिससे हम ये कहेंगे कि वैनेडियम का पैरामैग्नेटिक नेचर टाइटेनियम और स्कैंडियम दोनों से ज्यादा है। इसके बाद क्रोमियम, क्रोमियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल होने के लिए 4s में से एक इलेक्ट्रॉन प्रमोट कर देती होती है 3d स्केयर में। तो आप देखिए ये 5 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है और एक ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो क्रोमियम पर +3 चार्ज आता है, Cr+3। तो +3 चार्ज एक्वायर करने के लिए सबसे पहले वो s में से एक इलेक्ट्रॉन ड्रॉप करेगा और 2 यहां से कर देगा। yes. तो भाई कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बचेंगे? 3। तो 3 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, तो इसका मतलब क्रोमियम के अंदर वेनेडियम, टाइटेनियम और स्कैंडियम इनसे ज्यादा पैरामैग्नेटिक नेचर। अब आ जाओ मैंगनीज, मैंगनीज में भाई 5 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, ठीक है, 5 यहां पर आ गए और 4s2। मैंगनीज पर ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है? +2। तो मैंगनीज पे +2 कैसे आएगा? जब s ऑर्बिटल में से इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे, दोनों इलेक्ट्रॉन निकल गए, तो बाकी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने बचे? 5। तो इसका मतलब मैंगनीज एक ऐसा एलिमेंट है, तवज्जो से बात सुनिएगा, मैंगनीज एक ऐसा एलिमेंट है जो अपनी आयोनिक फॉर्म में, और आयोनिक फॉर्म भी कौन सी? +2 में मैक्सिमम पैरामैग्नेटिक नेचर शो करता है, मैक्सिमम पैरा मैग्नेटिक नेचर शो करता है, मैक्सिमम पैरामैग्नेटिक नेचर। उसके बाद आयरन देखें, आयरन के 2 ऑक्सीडेशन स्टेट होते हैं, फेरिक और फेरस। ये फेरिक है, Fe+3। 3 ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे शो करेगा? अब जरा टेक्निक समझना, s ऑर्बिटल से दोनों इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे, 0 हो गया। अब देखो ये पेयर है, yes. ये अनपेयर है, ये अनपेयर है, ये अनपेयर है, ये अनपेयर है। असूली तौर पे क्या होना चाहिए था? ये इलेक्ट्रॉन ड्रॉप होता। नहीं समझ आई बात है? yes, sir. भाई 3 इलेक्ट्रॉन ड्रॉप करने हैं ना उसने, तो +3 बनना है, इसको और इसको ड्रॉप हो जाना चाहिए था, लेकिन ये ड्रॉप नहीं हो रहा। क्यों? जरा तवज्जो रखना। प्रॉब्लम ये है कि ये पेयर है, ये तो ज्यादा स्टेबल है, लेकिन अगर d ऑर्बिटल हाफ फिल्ड हो, d ऑर्बिटल, तो वो इस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। जी, अब आयरन से 2 इलेक्ट्रॉन यहां से ड्रॉप हो रहे हैं और एक ये पेयर इलेक्ट्रॉन ड्रॉप हो रहा है। yes, sir. इसकी वजह ये है कि अगर यहां से पेयर इलेक्ट्रॉन ड्रॉप होता है तो फिर इसकी जो हमारे पास आयरन का आयन बनेगा उसके अंदर 5 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। कितने इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे? तो 5 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन अगर ये एक्वायर करता है तो ये मैक्सिमम पैरामैग्नेटिक शो करेगा, पैरामैग्नेटिक। इसलिए ये अपने इधर से एक इलेक्ट्रॉन ड्रॉप करता है और 5 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इसके पास आ जाते हैं। तो Fe अगर Fe+3 की शक्ल में है तो ये मैक्सिमम 5 इलेक्ट्रॉन एक्वायर करेगा और इसके पास भी मैक्सिमम पैरामैग्नेटिक नेचर होगी, मैक्सिमम पैरामैग्नेटिक नेचर होगी। और उसके बाद आप जरा गौर करते जाए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की तादाद कम होती जा रही है, 3, 2, 1, 0, तो पैरामैग्नेटिज्म जो है वो डिक्रीज होता चला जाए। This is all about the discussion of paramagnetism in transition elements.